السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم نويت سنة الاعتكاف محترم حاضرین کرام آج جو آیت کریمہ پڑھی گئی سورہ بقرہ تیسرے پارے کی 263 آیت کریمہ ہے اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اہم چیز کو بیان فرمایا ہے جو عام طور پر مسلمان اس سے غفلت میں ہوتے ہیں اور بہت ساری نیکیاں عبادتیں جو ہے ان کی وجہ سے برباد کر دیتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا یعنی اے ایمان والو اپنے صدقے باطل نہ کرو احسان رکھ کر اور ایذا دے کر کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے بندہ کسی سے اچھی دوستی رکھتا ہے اچھے معاملات رکھتے ہیں ایک دوسرے کو جو ہے اچھی طرح مدد بھی کرتے ہیں لیکن کچھ دنوں کے بعد کچھ عرصے کے بعد جب آپس میں نااتفاقی ہو جاتی ہے چاہے رشتہ دار ہوں یا دوست ہوں تو بس بندہ جب کب موقع آتا ہے تو بولتا رہے تو وہی نہ ہے جس سے میں نے یہ کیا وہ کیا تھا تمہارے ساتھ یہ بھلائی کیا وہ کیا اور آج ایسی باتیں کرتا ہے تو گویا کہ احسان جتلاتا ہے اور فرمایا گیا احسان جتلانے والا جنت میں نہیں جائے گا لیکن یہاں پر بیان کیا گیا بندہ کتنا بھی نیک کام کیا ہو کتنا بھی خیر کا کام کیا ہو اگر احسان جتلا دیا تو سمجھو کہ پورا کا پورا بیکار ہو گیا یعنی بالکل زیرو ہو گیا کتنا بھی بندے نے محنت کیا سب کچھ کیا تھا لیکن احسان جتلانے کی وجہ سے صرف دو ٹوک بولنے کی وجہ سے پورا کا پورا عمل اس کا بیکار ہو گیا اسی طرح جو ہے ولاذا اور ایذا دے کر تکلیف دے کر کبھی کبھار ایسا ہوتا کوئی مانگنے والا بھکاری بار بار آ جاتا ہے بار بار آپ کو دینا پڑتا ہے تو آپ نے دیا تو ضرور لیکن دینے کے ٹائم پر کچھ ایسا لفظ بول دیا جس سے اس کو تکلیف ہو گئی کہ بندہ دیا تو لیکن مجھے میرے دل کو دکھا دیا یا تکلیف دے دیا تو گویا کہ اس کی وجہ سے بھی جو ہے آپ کا کیا دھرا بیکار ہو گیا اور اللہ تعالیٰ نے ایسی مثال بیان فرمائی ہے کہ آپ حیران ہوں گے کہ ایک آسان مثال ہے کہ بندہ اس کو اچھی طرح سمجھ سکتا ہے کہ اگر بندے نے عمل کرنے کے بعد احسان جتلایا یا جو ہے بندے نے جو ہے دینے کے بعد تکلیف دے دیا تو کس طرح اس کا عمل جو ہے بیکار ہو جاتا ہے قرآن کی روشنی میں سنیے فرمایا گیا یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا اے ایمان والو اپنے صدقے باطل نہ کر دو احسان رکھ کر اور ایذا دے کر کل لذی ينفق ماله رياء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الاخر اس کی طرح جو اپنا مال لوگوں کے دکھاوے کے لیے خرچ کرے اور اللہ قیامت پر ایمان نہ لائے یعنی جو ہے جس طرح کفار مشرکین ہیں یا منافقین جن کا ذکر قرآن میں جگہ جگہ بیان کیا گیا پہلے پارے میں دسویں پارے میں یہاں تک کہ سورہ منافقون پوری سورہ ہے جس کو بھی جاننا منافقین کیسے ہوتے ہیں سورہ منافقون کو پڑھ لیا جائے سورہ توبہ کو پڑھا جائے اور پہلے پارے کا جو ہے دوسرا جو رکوع ہے پورا منافقوں کے بارے میں تو گویا کہ جو ان کا معاملہ کیا تھا ظاہری طور پر وہ ایمان لاتے تھے اور باطن ان کا کالا تھا ظاہری طور پر سب کچھ اچھا کام کرتے تھے حضور کے ساتھ نماز پڑھتے تھے جہاد میں بھی جاتے تھے زکوٰۃ بھی نکالتے تھے لیکن فرمایا گیا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار کہ بے شک منافقین جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں حالانکہ کوئی الگ قوم نہیں تھی بلکہ مسلمانوں ہی میں سے تھی تو فرمایا گیا جو لوگ اپنے صدقات و خیرات کو احسان جتلا کر تکلیف دے کر برباد کر دیتے یہ ان کی طرح ہیں جو اپنا مال جو ہے لوگوں کو دکھاوے کے لیے خرچ کرتا ہے یا جو ہے دکھاوے کے لیے عمل کرتا ہے ریاکاری ایک ایسی چیز ہے
बंदा चाहे नमाज पढ़ता हो, रोज़ा रखता हो या छुपा खैरात करता हो, अगर रियाकारी आ गई, दिखावा आ गया कि लोग देखें या लोगों को पता चले कि मैं बहुत अच्छा बोलता हूँ, बहुत अच्छा इल्म वाला हूँ, बहुत अच्छा कुरान पढ़ता हूँ, बहुत ज़्यादा सदका खैरात करता हूँ, यानी कुछ भी मर्दे ने दिल में ख्याल किया, रियाकारी आई, जिसको जो है शिर्क असगर कहा गया है, यानी छोटा शिर्क, बंदे ने जैसे रियाकारी की दिखावा किया तो इसका सारा का सारा अमल बेकार हो गया। अब जो है जितना भी अमल करेगा गोया कि जो है वो दिखावे में आया और सारा का सारा बेकार हुआ, गोया कि ऐसे ही है जो बंदा अल्लाह पर और यौम आखरत पर ईमान न रखता हो। और उनके बारे में फरमाया गया जो रब पर ईमान नहीं लाए या जिनके अमाल, जिनके जो अकायद ख़राब हो गए, उनके अमाल ऐसी हवा मंसूरा कहा गया जिस तरह जो है बिखरे हुए जर्रे, कि इसकी कोई वक़ात नहीं है, कोई अहमियत नहीं है। और एक जगह तरब ने फरमाया उनकी मिसाल जो कुफ्र करके अमाल किए तो उनके अमाल शराब की तरह है। शराब जो है कुरान में बयान किया गया जिस तरह बंदा कभी प्यासा हो, परेशान हाल हो और दूर दराज जगह पर देखे कि कहीं पर पानी चमक रहा, हालांकि वो पानी नहीं है बल्कि मिसाल दिया गया कि वहाँ पर रेत है और धूप की रोशनी की वजह से वो चमक रहा, ऐसा लग रहा कि पानी है, लेकिन जब बंदा प्यासे की हालत में, परेशानी की हालत वहाँ पर गया तो वहाँ पर कुछ भी नहीं पाया, बल्कि और ज़्यादा उसकी शिद्दत जो प्यास बढ़ गई वहाँ पर, बजाय पानी के जो रेत ही रेत है। और उसको जो है कुरान में सूरह नूर के अंदर तफसील से बयान किया गया वल्लदीना कफरू आमालुहुम कसराबिन बकीयत यहसबुहुम अनुमा, यानी जो है जो बंदे जो है कुफ्र की हालत में अच्छे अमाल करते हैं उनके अमाल शराब की तरह है, यानी छोटे सीन से शराब, एक तो बड़े सीन से शराब होता है, शराब यानी गोया कि देखने में वो पानी लगे हालांकि वो रेत है, लेकिन जब गया वहाँ पर कुछ भी नहीं पाया। तो इसी तरह जो बंदे अमाल ऐसे लोग करते हैं जब रब की बारगाह में जाएंगे तो वहाँ पर सब कुछ खाली होगा, क्योंकि जो है जब ईमान ही नहीं रहा, अकायद ही नहीं सही रहे तो सारे के सारे अमाल उनके बेकार हो गए। तो फरमाया गया जो लोग अपने माल को खर्च करने के बाद एहसान जतला देते हैं, तकलीफ़ देते हैं, गोया कि उनकी तरह जो अपने माल को दिखावे के तौर पर खर्च करता है और अल्लाह पर यौम आखरत पर ईमान भी नहीं रखता है, वो या उनकी तरह हो गया। फमसलहु कमसल सफवान अलैह तुराब फासाब वाबिल फतरकहु सलदा, मिसाल देखिए उस तो उसकी कहावत यानी उसकी मिसाल ऐसी है जैसे एक चट्टान के उस पर मिट्टी है, अब उस पर जोर का पानी पड़ा जिसने उसे निरा पत्थर छोड़ दिया, यानी उसके मिसाल से कोई बंदा जो खेती करता है लेकिन कहाँ कर रहा है, एक चट्टान, एक स्टोन है बड़ा सा, एक रॉक है कह लीजिए बड़ा है, उस पर जो पानी को, उस पर खेती उगाने के लिए क्या किया, थोड़ी सी मिट्टी डाल दिया है, मिट्टी डाला ताकि जो है वक्त जरूर उस पर खेती करें, लेकिन जैसे जो है वो मिट्टी उस पर पड़ी होती है जब ज़ोरदार बारिश आती है तो पूरा का पूरा रेत जो है या कह लीजिए मिट्टी जो है वो सब कुछ पानी बहा करके लेके चला जाता है, कुछ भी उस पर नहीं रहता बल्कि जो है बिल्कुल साफ चट्टान बाकी रह जाता है। तो रब ने फरमाया कि जो लोग दिखावे के तौर पर काम करते हैं, रियाकारी के तौर पर काम करते हैं या अमल करके जतला देते हैं, तकलीफ देते हैं, गोया उनकी मिसाल ऐसी है कि जो एक चट्टान है उस पर मिट्टी पड़ी हुई है और ज़ोरदार बारिश आई तो उस बारिश ने जो है उन तमाम मिट्टियों को बिल्कुल बहा ले गए और उस पर कुछ भी नहीं रहा। इसी तरह जो लोग ऐसे अमाल करते हैं जब रब की बारगाह में जाएंगे तो उनके पास कुछ भी नहीं होगा, बिल्कुल उस चट्टान की तरह खाली होगा, क्यों, उनका अकायद सही नहीं रहे या उन्होंने रियाकारी कर दी, दिखावा कर दिया या एहसान जतला दिया, जो भी हो रब ने फरमाया कि जिस तरह इस पानी ने उस चट्टान के जो है मिट्टी को पूरा बहा के लेके चला गया इसी तरह उनके अमाल भी ख़राब हो जाएंगे। ला यक़दिरून अला शय्यि मिम्मा कसबु, फरमाया कि अपनी कमाई से किसी चीज़ पर काबू ना पाएंगे। वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल काफिरीन, अल्लाह काफिरों को राह नहीं देता, यानी गोया कि अब चाहें कि वो पानी जो बहा करके ले गया मिट्टी को उसको तो वापस नहीं ला पाएंगे। इसी तरह जो आमाल इनके बर्बाद हो गए तो गोया कि अब जो हमारे नेक अमल करने का कोई फ़ायदा नहीं, मौका ही नहीं मिलेगा कि दूसरे नेक अमल करें। लेकिन जो लोग अपने माल को अल्लाह की रज़ा के लिए खर्च करते हैं उनकी भी मिसाल आप समाप्त करें। وَمَثَلُ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَتَثْبِيتًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ كَمَثَلِ جَنَّةٍ بِرَبْوَةٍ أَصَابَهَا وَابِلٌ فَآتَتْ أُكُلَهَا ضِعْفَيْنِ, فرمایا گیا اور ان کی کہاوت, ان کی مثال, جو اپنے مال اللہ کی رضا چاہنے میں خرچ کرتے ہیں اور
अपने दिल जमाने को, यानी अपने माल को खर्च करें अल्लाह की रजा के लिए। मिसाल के तौर पर ज़कात देना, सदका, जो भी जिसको भी दे रहा कि अल्लाह ताला ने मुझे माल दिया है, मुझ पर लाजिम व ज़रूरी किया, मैं देना है, या गरीब मोहताज आ गया, अल्लाह ताला ने करम फरमाया कि मुझे देने वाला बनाया है ना कि लेने वाला, तो हम जो है अल्लाह की रजा के लिए खर्च करें, अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है और ये खर्च करना गोया कि हमारे लिए एक तरह से ज़रूरी है। तो बंदे जो है अल्लाह की रजा के लिए खर्च करें और उनका दिल और ज़्यादा मजबूत हो कि अल्लाह ताला ने करम फरमाया कि हमको देने वाला बनाया ना कि लेने वाला बनाया, और बंदा खर्च किया रब की रजा के लिए। तो मिसाल दिया गया उस बाग की सी है जो भूर पर यानी बुलंद हमवार ज़मीन पर यानी ऊँचाई पर टीले पर उसकी ज़मीन है, और फरमाया गया उस पर जोर का पानी पड़ा तो दूने मेवा लाया। यानी जो ज़मीन जो है किसी ऊंचाई पर होती है और बिल्कुल हमवार होती है, और जब बारिश होती है तो उसमें फल और ज़्यादा लगते हैं, वो खेती और अच्छी आती है तो ऊपर है लेकिन जो है ऐसी जगह पर है कि जब बारिश होती है तो उसमें बहुत ज़्यादा फल फूल लगते हैं। तो रब ने फरमाया कि जो लोग अपने माल को अल्लाह की रजा के लिए खर्च करते हैं तो ऐसी है जैसे बारिश थोड़ी भी हुई तो वो जो फल दूने लेकर के आया। फ़ैलम युसिबहा वाबिल फ़तल, फिर अगर ज़ोर का मी या बारिश ना आए, उसे ना पहुँचे, तो उसके लिए ओस काफ़ी है यानी शबनम ही काफ़ी है। यानी ऐसी बेहतरीन जगह पर उसकी ज़मीन है, हमवार है, ऊंचाई पे है, और जब बारिश होती है तो उसमें अच्छे फल लगते हैं, अच्छी खेती आती है। अगर बारिश ना भी आए तो ऐसी जगह पर है कि जो रात को शबनम गिरता है जिसे ओस कहते हैं, और सुबह सुबह अगर आप देखेंगे किसी पत्तों पर या चीज़ों पर जो है हल्की सी पानी जैसे होते हैं, और उसमें जब सूरज की किरण पड़ती है उसमें मोती जैसे जो है चमक भी पैदा होती है, तो यही जो है उस खेती को काफ़ी हो जाती है। तो जो लोग अपने माल को अल्लाह की रजा के लिए खर्च करते हैं, चाहे थोड़ा हो या ज़्यादा हो, अगर उनके अंदर इखलास है रब की रजा चाहने के लिए है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसमें बरकत अता फरमा देता है, और दुनिया में भी और आखिरत में उनके लिए बेहतरीन सिला अता फरमाता है। क्यों? उनके अंदर इखलास है अल्लाह की रजा चाहने के लिए है, तो अल्लाह तबारक व तआला उन्हें जो है दुनिया और आखिरत में बेहतरीन सिला देता है। और आगे फरमाया गया वल्लाहु बिमा तअमलून बसीर, और अल्लाह ताला तुम्हारे कामों को देख रहा है। बंदा जो भी काम कर रहा है, कोई भी काम, चाहे पढ़ना लिखना हो, इबादत करना हो, बंदा जो है ये समझे कि हमारा रब देख रहा है, और किसके अंदर कितना इखलास है, कितनी रब की रजा है, या हुजूर के जो है सुन्नत पर अमल करना है, ये अल्लाह ताला अच्छी तरह जानता है, इसलिए किसी को बताने की भी ज़रूरत नहीं है। बंदा जितना इखलास के साथ काम करेगा उतना ही दुनिया और आखिरत में कामयाब होगा, और शैतान जो है कभी उस पर जो है हावी भी नहीं होगा। क्यों? उसने वादा किया जो तेरे मुखलिस बंदे हैं उन पर मेरा दाव नहीं चलेगा। अब एक और मिसाल अल्लाह ताला ने दी है, अयवद्दु अहदुकुम अन तकून लहू जन्नतु मिन नखीलिन व अनाब तजरी मिन तहतिहल अनहार, फरमाया गया क्या तुम में कोई उसे पसंद करेगा कि उसके पास एक बाग हो खजूरों और अंगूरों का, जिसके नीचे नदियाँ बहती हों, लहू फिया मिन कुल्लि समरात, उसके लिए उसमें हर किस्म के फलों से है। मिसाल दिया गया कि बंदा एक आदमी ऐसा है जिसके पास अच्छे बागात हैं, इसमें जो है खजूर और अंगूर का जिक्र किया गया क्योंकि बहुत फ्रूट में बहुत अच्छे माने जाते हैं, और खजूर तो इतना बेहतरीन है कि इसीलिए आप देखते हैं रोज़ादारों के लिए कहा गया कि जो है रोज़ा खजूर से करें, अगर न मिले खजूर तो गोया कि पानी से करें, क्योंकि खजूर के अंदर जो ताकत और कुव्वत है वो दूसरी चीज़ में नहीं पाई जाती है। यही वजह है कि वो चीज़ को अल्लाह ताला ने अपने हबीब के शहर में ज़्यादा पैदा किया। और हज़रत मरियम का वाक़िया पढ़ें कि कुरान में तफसील से बयान किया गया, जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए कुछ खाने पीने की चीज़ न थी, एक जो है सूखा हुआ पेड़ खजूर का था, फरिश्ते ने कहा कि घबराने की ज़रूरत नहीं है, खजूर का पेड़ है, इसको अपने हाथों से हिलाओ, अभी उसमें ताज़े ताज़े फल गिरेंगे। तो जैसे ही उन्होंने जो उस खजूर के टहनी को हिलाया तो अल्लाह ताला ने पक्का पकाया खजूर जो उनके लिए उतार दिया और पानी का चश्मा जारी कर दिया। तो फरमाया गया जच्चे वाली औरत को यानी जो औरत बच्चा देती है उसके लिए सबसे बेहतरीन चीज़ खाने पीने ताकत के लिए खजूर की चीज़ है। और इंसान जब रोज़े में होता है तो जो है गोया कि पूरा दिन भर उसका पेट खाली हुआ, अगर हम जो है खजूर और पानी के अलावा समोसे या दूसरी चीज़ें डालेंगे तो हमारे पेट को डैमेज कर दें, ख़राब कर देंगे। लेकिन खजूर एक ऐसी चीज़ है आप एक नहीं कितना भी खा लेंगे आपको नुकसान नहीं करेगा और आपकी सेहत के लिए बेहतरीन होगी। यही वजह है इस्लाम में बच्चा जब पैदा हो तो तहनीक की जाती है, यानी बच्चा जब पैदा हो
तो उसके दाएं कान में अजान पढ़ा जाए, बाएं कान में इकामत कही जाए और नेक परहेजगार बंदे के ज़रिए जो तहनी किया जाए, जो हुजूर की सुन्नत है कि बंदा जो खजूर थोड़ा चबाए, अच्छी तरह बिल्कुल चबा करके मुलायम कर ले और अपने उंगलियों से निकाह उसके तलवे में जो ऊपर लगा दे, वो छोटा बच्चा जो अभी चंद घंटों या चंद मिनटों पहले पैदा हुआ है उसको खाने के लिए बेहतरीन चीज़ खजूर बताया गया कि उसकी तबीयत मीठी हो और अच्छा हो, तो गोया कि ये भी एक सुन्नत है। बजाय शहद वगैरह के अंदर क्या है, बंदा कभी खाता तो उसको गले में पकड़ लेता है और ख़ुद जो है वो पानी की तलाश में होता है, लेकिन खजूर आप कई ये खा लेंगे ये नौबत नहीं है गले में जाकर फंस जाए या जो है बच्चे के गले में जाकर के अटक जाए। तो बहरहाल इसमें जो है खजूर का और अंगूर का जिक्र किया गया, हालाँकि और भी फल लगे हुए हैं और भी दूसरे फल हैं, लेकिन फरमाया गया उसका एक बाग है जिसमें खजूर और अंगूरों का जो बिल्कुल फल लगे हुए हैं, जिसके नीचे नहरें भी जा रही हैं, यानी बेहतरीन बाग है, हर तरह का जो है उसमें इंतज़ाम है। फरमाया गया वअसाबहुल केवरु वलहू ज़ुर्रियतुन दुअफा, फरमाया गया अब हालत यह है कि जिसका बाग है वो बुढ़ापे को पहुँच गया है। जब बंदा जो है बुढ़ापे में आ जाता है तो उसके आज़ा भी कमज़ोर हो जाते हैं, कमाने की उतनी हिम्मत नहीं होती है और चलना फिरना दुश्वार हो जाता है, यहाँ तक कि नौकरी भी लगी होती है, लोग रिटायर कर देते हैं, अभी काम का नहीं रहा बंदा, क्यों, उसके आज़ा कमज़ोर हो गए। तो ऐसा बंदा है जिसके पास बाग तो है वो बूढ़ा हो गया है और आगे फरमाया गया वाला हो ज़ुर्रियत दुआफा और उसके नातवा बच्चे भी, यानी छोटे बच्चे, छोटे छोटे बच्चे भी हैं। और ये नौबत कब आती है, जब बंदा 40 साल 45 साल पर शादी करेगा तो बच्चे जब होंगे, तो जब तक बच्चे जो अभी पढ़ते रहेंगे शादी तो दूर की बात है, बंदा बूढ़ा हो गया अब कब उनकी शादी करेगा, कब उनका ख्याल करेगा, इसलिए जब 25 साल 30 साल के अंदर बंदा शादी कर लेता है, बूढ़ा होने से पहले पहले जो है गोया कि बच्चों को पढ़ा लिखा लिया, शादी ब्याह कर लिया, अब बेफिक्र हो गया, अब बच्चे जो है कमाने के लायक हो गए, और शादी जब देर में करेंगे 40 साल 45 साल पर तो बच्चे कब होंगे, कब उनको पढ़ाएंगे, कब उनको जो शादी ब्याह का मामला देखेंगे। इसलिए जो है जिनकी शादियाँ देर हो रही, हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला इस कुरान के दर्स की बरकत से उनके लिए बेहतरीन जोड़े पैदा फरमा दे और जल्द अज जल्द उनकी शादी हो जाए। तो बहरहाल इसमें मिसाल जो दिया गया उस पर ये बात आ गई थी कि बंदा जो ऐसा जो बूढ़ा हो गया और उसके बच्चे भी छोटे छोटे हैं और पूरा जो है इनके खर्चे का दारोमदार उस बाग पर है कि बाग जब फल लेगा लाएगा वो बेचा जाएगा तो बूढ़े को भी काम आएगा और बच्चों को भी काम आएगा। अब हुआ ये फासाबहारत, तो आया उस पर एक बगोला जिसमें आग थी तो जल गया। रब ने बयान फरमाया यानी बिल्कुल बाग अच्छे थे लेकिन अचानक जो है अल्लाह के तरफ से कोई ऐसी आग आई, तूफान आया, या ऐसा कह लीजिए बारिश ऐसी हुई जिसमें मतलब बर्फबारी थी और पूरा का पूरा ख़राब हो गया। अब बताइए उस बूढ़े पर क्या गुजरेगी, एक तो बूढ़ा हो गया है, दूसरे छोटे बच्चे भी हैं और कोई और कमाने का ज़रिया भी नहीं है। तो फरमाया गया जो लोग रियाकारी और दिखावे के लिए काम करते हैं, जो लोग सदका खैरात करके एहसान जतला देते हैं, उनकी हालत ऐसी है। तो रब ने फरमाया क्या तुम्हें कोई पसंद करेगा कि उसके पास बाग भी हो, खजूरों अंगूरों वाले, फिर बुढ़ापा को पहुंच गया हो और सब कुछ का दारोमदार उसी बाग पर हो, अचानक वो बाग ख़राब हो जाए, पूरा का पूरा जल जाए। तो जाहिर सी बात है जब जल जाएगा तो उस बूढ़े पर कितना अफसोस होगा कि अब क्या करें, ताकत भी नहीं है कि मैं कमा करके फिर से दूसरा बाग बनाऊँ, बच्चे भी बड़े नहीं उनके सहारे में जी, बच्चे छोटे हैं, अब बताइए उस पर क्या गुजरेगी। इसी तरह फरमाएगा जो लोग रियाकारी दिखावे के लिए काम करते हैं या अमल करने के बाद एहसान जतला देते हैं तो उनकी मिसाल ऐसी है कि जब रब की बारगाह में जाएंगे तो उनका सारा का सारा अमल जो है बेकार हो चुका होगा और उनका अमल का कोई फ़ायदा नहीं होगा। रब ने फरमाया कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुम अल-आयात लअल्लकुम ततफक्करून, ऐसा ही बयान करता अल्लाह तुमसे अपनी आयतें कि तुम ध्यान लगाओ, यानी इस पर गौर फिक्र करो और देखो कि कभी ऐसी गलती ना करना कि नेक अमल करने के बाद किसी पर एहसान जतला देना या किसी को देने के बाद तकलीफ़ या अज़ियत देना, वरना मिसाल अच्छी तरह समझ लो कहीं खुदा ना खास्ते ये मामला तुम्हारे साथ में ना होए। अल्लाह तबारक व ताला हम तमाम को रियाकारी दिखावे से महफूज फरमाए, आमाल में इखलास अता फरमाए और कुरान को अच्छी तरह समझने समझाने दूसरों तक पहुँचाने की तौफीक अता फरमाए। अमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम।